अरे चीकू, आपको तो मैं बहुत सारा ट्रैक्टर खरीद के दिया था। वो सभी ट्रैक्टर कहाँ है मुझे बताओ। ये ट्रैक्टर है। कौन सा है? ये दोनों ये तो फार्मर ट्रैक्टर्स है। और कौन से हैं? देखो एक ट्रैक्टर यहाँ पे है, ग्रीन कलर के ट्रैक्टर हैं। और कौन सा है? ये रेड कलर के ट्रैक्टर हैं। ये तो 3 ट्रैक्टर हो गए चीकू। और कितने ट्रैक्टर हैं? हाँ ये है। और नीले कलर के ट्रैक्टर हैं। और आपके पास क्या है? अरे ये क्या मैं देख रहा हूँ, ये तो जेसीबी है। जेसीबी है। और क्या है चीकू? एक ट्रैक्टर वहाँ भी है, देखो येलो कलर के ट्रैक्टर है। ये सभी क्या काम करते हैं ट्रैक्टर? ये सभी मिट्टी को ना मैदान में लेके वो मिट्टी ढोने के काम आते हैं। हाँ। अच्छा, और जेसीबी क्या काम करता है? मिट्टी खोदता है। मिट्टी खोदता है। और एम्बुलेंस क्या करता है चीकू? एम्बुलेंस सबको बताता है, जान। सबको बचाता है, जान बचाता है। हाँ। अब पुलिस कार कहाँ पे है? पुलिस कार दिखाओ, दिखाओ। ये पुलिस कार पे कौन चलता है? पुलिस। क्या करती है पुलिस? पुलिस को चोर को पकड़ती है। चोर को पकड़ती है। हाँ। और ये क्या है? ये मेरा ये फायर ब्रिगेड है। हाँ। फायर ब्रिगेड वाला गाड़ी वहाँ पे, ये रेड कलर की। हाँ। और वो क्या है चीकू? ये रोबोट भी बन सकता है। ये रोबोट भी बनता है ना। ये तोप है, टैंक है, ये दुश्मनों को उड़ा देता है। हाँ। और क्या है चीकू? और एरोप्लेन कहाँ पे है? एरोप्लेन किधर? वो क्या करता है? वो आप एरोप्लेन पे बैठे हो? नहीं। एरोप्लेन पे हाँ। हम लोग तो गए थे घूमने, हाँ। तो बैठे हो। और क्या है चीकू? और मेरे पास ये क्या है? रेबिट। रैबिट क्या करता है? रेबिट घास खाता है। घास खाता है। बड़ा ट्रैक्टर कहाँ पे है आपके पास? वो देखो देखो, लेके आओ इधर। चीकू का ये बहुत बड़ा ट्रैक्टर, जंबो ट्रैक्टर। देखो चीकू इसके साथ बराबर खेलता है। चीकू डंपर कहाँ पे है आपका? नंबर वाला। ये देखो इतना बड़ा डंपर, छोटा डंपर छोटा डंपर ये रहा। वहाँ पे दिखाओ कैसे उठता है, वो कैसे काम करता है। इसमें बालू ढोने का काम आता है ना। चलो बालू ढो तो उसमें जेसीबी लेके चलो। हाँ चलो, बालू के पास चलते हैं ना। आ जाओ आ जाओ चीकू, देखो यहाँ पे बालू डंपर में लोड करो। बालू लोड करने की मशीन है जेसीबी, है ना। बालू से आप क्या करोगे चीकू? मेहनत करूंगा। मेहनत करोगे। फिर मेहनत करने के बाद आप क्या करोगे? पैसे कमाओगे, घर बनाओगे अपना। हाँ। चिक्की कहाँ रहेगी? घर आपके ही घर में, नया वाला घर में ना। हाँ चलो लेके अब चलो, उसको लेके चलो। चलो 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 चलो, कैसे चलता है चलो। हाँ ऐसे अनलोडिंग होता है। ये बालू का अनलोडिंग हो गया ना। हाँ चलो अब लेके चलो, रख देते हैं ना, गैरेज में लगा देते हैं। आ जाओ चीकू, देखो स्कूल बस भी है आपके पास। वो स्कूल बस से कौन जाता है स्कूल? आप जाते हो। और वो टिंकू कैसे जाता है स्कूल? अच्छा वो उसको चोट लगी है, वो नहीं जाता है। अब मिट्टी खोद रहे हो। चीकू चलो अपने बागीचे के अच्छे अच्छे फूल दिखाता हूँ, है ना। चलो अभी मिट्टी आप भर लिए ना अपने डंपर में? ये तो भर गए, डंपर तो भर लिए आपने। पूरा भरना है। चलो बागीचे का फूल सुंदर सुंदर खिले हैं, चलो दिखाता हूँ। और ये टिंकू को भी साथ में ले लो, उसके भी डंपर भर रहे हैं। चलो चलो अब दिखाता हूँ कितने सुंदर सुंदर फूल हैं।
देखो, वाह, ये व्हाइट कलर के उड़हुल हैं, उड़हुल। हाँ, देखो देखो, ये भी कितने सुंदर हैं। यहाँ पे देखो रेड कलर के हैं, देखो बहुत प्यारा है ना। चलो और दिखाता हूँ। चिकू देखो, यहाँ पे देखो, ये मिर्ची वाला उड़हुल है ना, अच्छा सा। देखो ये पिंक कलर के हैं उड़हुल। ये चिकू के बागीचे के फूल हैं। चिकू देखो यार, रोज कितना अच्छा फूला है। मुझे तो टिंकू को पसंद है। देखो यहाँ पे उड़हुल कितने अच्छे खिले हैं, देखो, है ना प्यारे से। चिकू देखो, बहुत सुंदर एक उड़हुल का फूल दिखाता हूँ, जल्दी से आ जाओ। देखो देखो कितनी अच्छी कलर हैं। तोड़ के दूं एक? सुंदर है ना। चिकू अब साइकिल चलाएगा। आप चला लेते हो चिकू? और इसमें क्या क्या रखे हो? ये बाइक को साइकिल में रखना है। और ये ट्रक। और ये कौन है? ये आयरन मैन। आयरन मैन है। ये तो एंट मैन है ना। चलो ये सबको भी घुमा दे रहे हो ना। चलो चलाओ। कहाँ जा रहे हो लेकिन? नानी घर जाना है? अब नानी घर जाओगे? हाँ? नहीं? वाह, चिकू तो चलाने सीख गया। चलाओ। वाह, चलाओ चलाओ चलाओ, पैडल मारो चिकू, पैडल मारो। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। आगे देख के वेरी नाइस। चलिए दोस्तों, तो चिकू साइकिल भी चलाने सीख रहा है, बाइक भी चला लेगा आगे, है ना चिकू? चलो बाय बाय।